आमे बर्तमान अच्छु भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र में जो आपण मानक जना थी जे उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में जो लघुचाप सृष्टि होती तार प्रभाव में राज्यर उपकूलवर्ती अंचल में अति प्रबल मात्रा वर्षा होवार संभावना रही 5टी जिले में अति प्रबल वर्षा हो और उपकूलवर्ती अंचल को छाड़देला जब आभ्यंतरीण अंचल कथा कहवा सेठार किसी वर्षा होबार अच्छी 40 ରୁ 45 किलोमीटर वेगर पवन बहबार संभावना अच्छी मत्स्यजीवी मानक आगामी 48 घंटा पर्यंत समुद्र को न जावाई बारण कराई आम सीधा सड़क भाव में कौन रही पाणीपाग को नहीं सूचना से संपर्क में सीधा सड़क भाव में आलोचना करवा पाणीपाग केन्द्र जे अच्छा सहकारी केन्द्र निर्देशक उमाशंकर रथर सहित आमर जो मॉर्निंग जो थिला जो बर्तमान जो फोरकास्ट रही गत 3-4 दिन है कंटिन्यूस जो इश्यू हो वार्निंग कि आमर आज गोटे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना था आमर जमी फोरकास्ट होता से अनुसार आपंकर उत्तर पूर्व बंगोपसागर अंचल में गोटे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती जोटा कि आपण जहाँ सहित जड़ित गोटे घूर्णिबल रही जहाँ समुद्र पतन ठार पाखापाखि 7.6 किलोमीटर पर्यंत वायुमंडल उपरिभाग पर्यंत व्यापी एवं यार जो रही आगामी 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत आपणकर पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिवो और जहाँ अनुमान अच्छी आगामी 24 घंटा भितर यह आहरी घनीभूत होबार संभावना रोचे जोटा कि आपणकर उत्तर पश्चिम दिगरे गति कले उत्तर पश्चिम बंगोपसागर आड़ को आसो और से आपणकर आगामी 24 घंटा भितर घनीभूत होबार संभावना रोचे यही जो लघुचाप क्षेत्रटी सृष्टि होती ता प्रभाव में बर्तमान आमर आज पाखापाखि 5टी जिला को रेड वार्निंग जारी करा जायछि प्रबल रु अति प्रबल 1 ରୁ 2ଟି स्थान में आपंकर अत्यंत प्रबल अर्थात आपंकर रोचे जो वर्षार परिमाण 15 ରୁ 20 सेंटीमीटर किसी स्थान में 5टी जिला वार्निंग जारी करा जायछि एवं 1 ରୁ 2ଟି स्थान में से जिला गुड़िक 20 सेंटीमीटर रु अधिक वर्षार संभावना रही जो जिला गुड़िक हूँ आपंकर जाजपुर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर और ढेंकानाल जोटी 5टी जिला एवं तार जो वर्षा रोचे लघुचाप प्रभाव में जो वर्षा रा प्रभाव में आपंकर जो तलुआ अंचल पानी जमीवा सहित आप अकस्मात बन्यार भी संभावना रोचे ता छड़ा आपणकर किसी जो पहाड़िया अंचल रोचे से अंचल आपणकर भूस्खलन होबार संभावना रोचे जो आमर रोचे सहर अंचल में आपणकर जो अंडरपास रोड रे पानी जमीवा सहित आपणकर मध्य जो दिन समय ट्रैफिक कंजक्शन भी चांसेस रोचे ता छड़ा आमर जो हॉर्टिकल्चर आ स्टैंडिंग क्रॉप ये जो वर्षा प्रभाव में आपणकर मुख्यतः भाव में प्रभावित होबार संभावना रही ता छड़ा ऑरेंज वार्निंग आज आगामी 24 घंटा 10टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जोठी आपणकर प्रबल रु अति प्रबल वर्षार संभावना रोचे जोटा कि आप 15 ରୁ पाखापाखि 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होबार संभावना रोचे जिला गुड़िक हूँ आपणकर मयूरभंज बालेश्वर कटक केउंझर अनुगुल देवगढ़ संबलपुर कलाहांडी सोनपुर एवं बलांगीर एटी जो वर्षा रही अति प्रबल वर्षा या द्वारा तलुआ अंचल पानी जमीवा सहित आपणकर लैंडस्लाइड ता छड़ा आपणकर जो रोची ट्रैफिक कंजक्शन होबार चांसेस रोचे ता छड़ा येलो वार्निंग पाखापाखि 7टी जिला जदि देखिए आप आगामी 24 घंटा पाखापाखि 22टी जिला आमर वार्निंग जारी करा जायछि डे 2 रे जो रोचे लघुचाप क्षेत्र तार प्रभाव रमर से पाखापाखि जो देखा 16टी जिला वार्निंग जारी करा जोटी कि 7टी जिला रेड वार्निंग जारी करा जायछि मुख्यतः भाव में बरगढ़ जो आभ्यंतरीण ओडिशार जिला गुड़िक रोचे बरगढ़ नुआपड़ा बालांगीर कलाहांडी संबलपुर झारसुगुड़ा देवगढ़ यही जो अंचल आपणकर आगामी काली आसंता काली जो प्रबल रु अति प्रबल अनेक किसी स्थान में 1 ରୁ 2ଟି स्थान में अत्यंत प्रबल अर्थात 20 सेंटीमीटर रु अधिक वर्षा होबार संभावना रोचे जो प्रभाव रोला आपंकर जो यार जो वर्षा तार प्रभाव एवं ता छड़ा जो मत्स्यजीवी मानक आगामी 22 तारीख जाए ओडिशा उपकूल उत्तर बंगोपसागर तथा जो केंद्रीय बंगोपसागर रोचे ये अंचल को जीवाई संपूर्ण भाव बारण कर कारण ये जो लघुचाप क्षेत्रटी सृष्टि होती प्रभाव पवन 45 ରୁ 55 किलोमीटर घंटा प्रति रही संभावना रोकु मत्स्यजीवी मानक आगामी 22 तारीख पर्यंत वार्निंग जारी कर आपने शुणुले पाणीपाग केन्द्र कि भाव रही सूचना आगामी जो लघुचाप सृष्टि होबार अच्छी लघुचाप बलय कौन कौन क्षति रही से संपर्क में सूचना दूसरे उमाशंकर रथ धन्यवाद भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र कैमरा पर्सन रंजन सहित अजय कुमार जना फोकस प्लस।